I'm not afraid.
जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय Yeah.
नितय गौर ब्रह्म हरे कृष्ण जय श्री राम हरे कृष्ण ओम ज्ञान तीरंदस्य ज्ञानञ्जनाशलाक चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे कृष्णाय कृष्णाय पञ्चकोटिभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः जय श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर सर्वसाधिको हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे बोलो हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे मुखं कुरुति वाचं पङ्कजं दधि यत्कृपा तुमहं वन्दे श्रीगुरु First of all, I pay my unlimited dandavas pranam to the lotus feet of Om Vishnupada Asupasati Sisimati Kiviranta Brahmaraj. Secondly, also I pay my unlimited dandavas pranam to the lotus feet of Om Vishnupada Asupasati Sisimati Kiviranta Siddha Maharaj, who is present here in Rusakipa. And also I pay my unlimited dandavas pranam to my beloved teacher Gurudeva. Om Vichalila Vishnupata Sukhasata Patita Pavasila Gauravim Maharaj and to the Divine Lotus Feet of Vichalila Paramhamsa Brihacharya Sutrasata Sisimad Bhaktivedanta Narayana Swami Maharaj and also to the Divine Lotus Feet of Vichalila Vishnupata Sutrasata Sisimad Bhaktivedanta Swami Prabhupada to all our Gurus in our Upanuga Guru line to all the Vaishnavas, to all the Vaishnavis and to all the respected guests gathered here to enlighten yourself on this path. So, as you just heard, like Maharaj explained, how important it is to perform kirtan. This bhakti yoga is actually based on the quality of our kirtan. The kirtan is the root of everything, actually. That's why it is said, kalor dosha nidhi rajam ashti maham guru kirtanat eva krishnasya mukta sangam rajit. It is said that in this Kali Yuga there are so many faults, rajam, king of kings. Dosa nidhi rajan, ocean of fault. That's why we say bhakta vihina parada lakshya chittasta kami ataranga mante. We say that because of all this fault committed in lifetimes and lifetimes and all this bad impression, taranga mante, we are thrown in the ocean of material desire, deep in the ocean. And we are totally covered by Maya Shakti. And this Maya Shakti, they say, Divya Esha Guna Maya Mahamayi Tulate.
that this Maya Shakti is divine. It is the Shakti of Bhagavan himself. So we are a little entity, a little amsa from Bhagavan self, Sri Krishna. To overcome this Maya, it is said, Ashti ek maham gun. There is one way only. There's only one way. There's one quality in this Kali Yuga. Although there are so many faults, and we are thrown in this ocean. If we want to rescue, want to be rescued, then Kirtanat eva Krishna shi. Mukta sangha param marajit. Only by performing kirtan, kirtanat. From who? From all the Devi Devatas. You know, they say Krishna Shya. To perform kirtan of Krishna. And the result of this, mukta sangha. You will be delivered from this ocean. And not only that, you will get the pinnacle of devotion, and that is param rajit. You will get entrance to rajat. So that is our formula, what we are actually trying to accept and also try to practice, adopt in our life. Because without this kirtan, performing kirtan, there is, we don't have the key to come in the spiritual world. So that is the key. But the second question arises, who has got the key? You need a key to open the door, but someone is holding the key, isn't it? Where to get this key? So, that's why they say, Krishna bhakti janma mula haya sadhu sadhu. Krishna bhakti janma mula haya sadhu sangha. Krishna janma tena punya mukhya anga. They say that the only way to get this Krishna bhakti, this door would open with Krishna bhakti, then we have to go to the sadhu because they are the key holder. They are the key holder and they know how to access this door and they can show you also the door. And the second line is very important actually in this way. Krishna janma, and when Krishna, the birth of Krishna's prem, Krishna will come. Still that is bhav bhakti. You see, it's bhav bhakti. It's very, because there Krishna's prem is getting birth in bhav bhakti. Still punya mukhya anga. Still sadhu sangha is very important. So where is this evidence? The Srimad Bhagavatam is our evidence. And the evidence is Bharat Maharaj. Bharat Maharaj was a very powerful king, the king of the world actually. You cannot imagine that nowadays. There is only one king who is actually, Bharat was not only India, it was the whole world actually, to say. He was, every king of every continent was reporting to Bharat Maharaj. Such a powerful king. Such a wealthy king he was. So much responsibility he got. But he was a very exalted Vaishnava. And he knew what was his duty. The duty was not to be entangled in this material world, but when the time came, end of his life, he decided to go to the forest and do his bhajan there. He was thinking, okay, now I will renounce everything what I have. It's a very big deal. Most of the people who get very wealthy in this material world, you can imagine that a time will come that they will renounce. It's very difficult to renounce because such an enjoyment is there, such powerful power is there, such a fame is there, everything is there, such attraction is there. And in this condition, to detach yourself from it is very, very difficult. But this Bharat Maharaj, he was very strong devotee.
And he decided to leave everything. One day he decided to leave everything and went to the forest. And he did very strong sadhana there. He was doing very strong training. And he was doing kirtan, actually. He was chanting the holy names, renouncing himself, living in a hut, nothing surrounding, very simple life he lived in his life, in the last years. But the thing was that he got attached to a deer. A deer was always coming to his hut and was asking for some milk or something, some fruits. There was a little deer. The little young deer that was lost. And every day this deer was coming to ask some affection and some prasadam. And this Bharat Maharaj was feeding him. Every day he was feeding him. And he was totally used to take care of this deer. When the deer one day didn't come to him, he got very restless. He was thinking, what has happened to this deer? Something happened, a tiger came or something, a lion came. And then the deer came and then he felt, oh yes, he's still alive. So he got attached. Although he detached from all his material world, but he went to the forest, but he got attached to a deer. And by attaching himself to this deer, they say, Anta kaleva cha maamekam smaram utva kaleva. At end of the life, when you leave this body, if you totally focus on the lotus feet of Krishna, then he's saying, for sure you can come to my abode. But what happened on the last breath he had? Instead of, because he was there to reach Krishna's lotus feet, but instead of thinking of Krishna, he thought, oh, now I'm leaving my body. Who will take care of this deer tomorrow? He will come to me again. And he totally focused on this deer. So the question arises, how come? And next life he became a deer. You can imagine, a king of such a great position who detached himself and did sadhana, did kirtan. How is it possible that he became a deer next life? That's why they say, Krishna bhakti janma mula haya sadhu sangha. He didn't have any sangha. Satam prasanga mahavere samvido. Bhavanti hirtkar trasana kata tachyoshuna tapuvanna vartmani shraddha rakti bhakti. He didn't have this. He didn't have any sadhu sangha there. He only did his kirtan. But without the mercy of a sadhu, without the guidance, anugat of the sadhu doing performance, kirtan, still it is not sufficient. This is the evidence. Bharat Maharaj's story is the evidence. How important it is, although we come in the class of bhava bhakti, but still, tena mukhya. It is the most important anga, limb of bhakti, to associate with exalted Vaishnavas. So, that's why they say, Sadhu Sangha Krishna me matra chai samsara jinyate aur kon vastu nahi. There is nothing else in this material world than Sadhu Sangha and Krishna Naam together. Both. When we have this both this association of sadhu and under guidance of the sadhu we do kirtan, then samsara chinete atkon mushkulai. And this samsara, this mature samsara, this material world will we can leave behind. Then we have to take birth again. If you just follow simply the instruction of a sadhu with fully surrenderness, giving your heart to a sadhu and just try to get his instruction and try to get his siksha and follow that siksha, adopt his qualities in his life by doing this. Simply that. It's actually very simple. But because it is so simple and we are so difficult persons, so much attachment, it is a mountain to climb to get on this stage of surrenderness. That's why
The mercy is coming. Sadhu is on the top, but they are coming down for us. They are waiting actually, but Krishna cannot wait. So Krishna is sending the sadhus to come down and try to convince everyone that this is the goal. Come, take my robe of kirtan, but don't let go of this robe. Don't let go of my hand. I'm giving you this robe, but if you don't seriously take this robe and you let this robe go away, then you will fall. So we have to grab this robe, and grabbing the lotus feet of a sadhu. And from doing that, very quickly, Nachirat Krishna Singh, very quickly we can come to it. Such a wonderful arrangement. And this arrangement is now present here in our life. Not everyone does get this opportunity. Sadhus are coming. Sadhus are coming to get us. And my Guruji is telling, when sadhu is coming in our life, then you have to consider that your mature life is finished, actually. It's almost finished. Koti koti janma we have. Millions of millions of lives we have wandered in. But when a Vaishnava is coming in our life, that means the goal is there very nearby. We can achieve that. It means that many, many lives we have searched for him. And now the opportunity is coming. So, but the last part is very hard always. If you take a sprint, you will see that the last part is very hard, although it's nearby. And we are on the last part. But for that, we have to have fully concentration, fully dedication, fully surrenderness, and fully to be dedicated on this path. That is very important. And a sadhu like my Siksha Gurudeva Bhaktivedanta Sridhar Maharaj is, for me, a personal and very inspiration for me in my life. Always when I see him, so many inspiration are coming, because only by his presence, only by his presence, only if he comes in our life, he's sitting here, only take darshan of him, it is very purifying. Why? His whole life he's chanting the holy names. He never let go of his mala. That is what I'm seeing always. Every time I'm seeing Sridhar Maharaj, he's got a mala in his hand. He's always doing seva or chanting holy names. Like that. So only by seeing him, you don't have to hear from him. You have to hear, but only by seeing him, you can get purified. That is the mercy. So that's why I'm very happy. And yesterday, Maharaj had told me that he will come often, more often into Holland, like maybe end of the year, he will be here also. He's got a long-term visa now, so it's no, so we only have to book a ticket. So he will come more often than normally, so I'm very happy for this. Like we have four pillars, I think, like Sripad Man Maharaj is there, Sripad Sridhar Maharaj is there, Madhu Maharaj is there, Siddhanti Maharaj is there, and there are more and more pillars. But I'm seeing these four pillars who's holding our Sangha. And under their guidance, under their strength, because they are so strong, I'm just a puppet in their hand, trying to do something. And sometimes it works, maybe sometimes not. But I'm still trying to do. But they are the real motor of the engine of this Sangha. And I'm very happy to have him here again and again. I hope, I'm praying to Guru and Krishna that he will send Maharaj so much often that one time maybe we can follow his footstep and realize what he's given us. I thank you. Mancha Kaputu. Om again, Balaram. That's, I am good in English. I can speak in Hindi, okay? Yeah, but we have translator. Nama Mahavadannaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvise Nama Hey Krishna Karuna Sindho Dina Bandho Jagatpate Gopi Sahagopika Kanta
राधाकांत नमस्तुते तत् कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणनामि हरे ते वृंदावे तुलसीदेव कई प्रियाय केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रद देवी सत्यवती नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद बोल हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम राम सारे फिर से बोल हरे कृष्ण विष्णुपाद अष्टोतर सदश्री श्री श्रीमद भक्ति स्वरूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज के चरण कमल में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत प्रणाम करता हूँ। तत्पश्चात मेरे शिक्षा गुरुपाद पद्म नितलीला प्रविष्णम विष्णुपाद अष्टोतर सदश्री श्री श्रीमद भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज के चरण सरोज में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करता हूँ। उपस्थित वैष्णव वैष्णवी माता पिता भाई बहन सभी को मैं प्रणाम करता हूँ। हरे कृष्ण। आज हम लोगों का बहुत बहुत ही अच्छा दिन है क्योंकि आज हम सबके सब श्री राशेश्वरी दीदी और पति का नाम क्या दीना बंधु प्रभु इनके घर में हम सबके सब हरि कथा के लिए उपस्थित हुए। देखो बहुत बड़ा घर बनाया। अच्छा इसलिए इतना बड़ा घर बनाया जिसमें सारे भक्त लोग आ गए। छोटा पहले छोटे घर में रहते थे और सारे वैष्णव वहाँ नहीं आ पाते थे लेकिन उन्होंने सोचा इतना बड़ा घर ले जिसमें सारे वैष्णव लोग आ जाए जहाँ पर हरि कथा हो हरि कीर्तन हो। देखो ये भावना कितने बहुत बड़ा भावना है। कोई घर बनाता है अपना लिए मैं रहेंगे हम बच्चे रहेंगे हमारा परिवार रहेंगे लेकिन हमारे दीनबंधु प्रभु राशेश्वरी दीदी नहीं सारे वैष्णव लोग आए और घर में हरि कीर्तन हो हरि कथा हो इसलिए उन्होंने इतना बड़ा घर लिया। इसलिए आप इन्हीं के लिए जोरदार ताली बजाओ। इसलिए जिस घर में हरि कीर्तन हो हरि कथा हो कह दो घर घर नहीं और भगवान का धाम हो जाता है। इसलिए श्रीमद् भागवत में बताया नचत्र वैकुंठ कथा सुधा भगा। भागवत में बताया जहाँ पर भगवान की कथा नहीं जहाँ पर भगवत कीर्तन नहीं जहाँ पर कृष्ण का जन्माष्टमी नहीं जहाँ पर राधा रानी की जन्म उत्सव नहीं होता है बोले सुरेश लोक अभी नब्बे सभ्यता। कह दो देव लोग क्यों नहीं हो कहते वो ब्रह्म लोग क्यों हो ऐसे जगह पर मैं जाना नहीं चाहता हूँ जहाँ पर भगवान की कीर्तन कथा भगवान की है उनकी जन्म महोत्सव नहीं। इसलिए जब भगवान राम ये अयोध्या छोड़ करके अपना वैकुंठ धाम जा रहे हैं लेकिन उन्होंने देखा सारी अयोध्या वासी तैयारी सबके सब भगवत धाम को वैकुंठ जाने के लिए लेकिन उन्होंने देखा एक व्यक्ति वहां पर है ही नहीं। बोले वो कौन नहीं था बताओ तो कौन नहीं था वहां पर। कहते श्री हनुमान जी नहीं थे। कौन नहीं थे श्री हनुमान जी नहीं थे। इसलिए कहते हैं ना दुनिया चले ना श्री राम के बिना राम जी चले ना हनुमान के बिना दुनिया चले ना श्री राम के बिना राम जी चले ना हनुमान के बिना भक्ति मिले ना हनुमान के बिना मुक्ति मिले ना श्री राम के बिना दुनिया चले ना श्री राम के बिना राम जी चले ना हनुमान के बिना। इसलिए कहते जो हनुमान कभी भी भगवान को छोड़ने वाले नहीं देखा सारा दुनिया तैयारी लेकिन वह हनुमान ही नहीं। बोले भैया हनुमान जी कहाँ है हनुमान जी को ढूंढो
हनुमान जी को ढूंढते ढूंढते देखा घर की एक कोने में बैठे हुए और आंख बंद करके रघुपति राघव राजा राम पति पावन सीताराम जय रघुपति राघव राजा राम पति पावन सीताराम जय रघुपति राघव राजा राम पति पावन सीताराम जय रघुपति राघव राजा राम पति पावन सीताराम। हनुमान जी भगवान के नाम जप कर रहे, बोले क्यों हनुमान जी तू यहाँ पर बैठे हो, सारा दुनिया बैकुंठ जाने के लिए पूरा अयोध्या तैयारी है, तुम बैकुंठ नहीं जाओगे? देखो हनुमान जी कितने बड़ी बात उन्होंने बताई, बड़े महत्वपूर्ण बात से हनुमान जी कहते, बोले प्रभु जी क्या वहां पर तुम्हारी कथा मिलेगी? कहते क्या बैकुंठ में तुम्हारी कथा मिलेगी? भगवान ने कहा जब मैं स्वयं वहां पर रहे फिर कथा की क्या जरूरत है? कहते मैं वहां साक्षात में रहूंगा ना, पर ये कथा की क्या जरूरत है? हनुमान जी कहते हे प्रभु आप जहां पर हो सकता है तुम्हारी कथा नहीं हो सकती, आप जहां पर हो सकता है आपका कथा नहीं होगा, लेकिन जहां पर आपकी कथा है वहां पर 100% आप वहीं मिलोगे। कहां पर मिलोगे? जहां पर तुम्हारी कथा हो रही है। इसलिए भगवान स्वयं कहते हैं ना अहम बसामि वैकुंठे योगिनाम हृदय न च मत भक्ता जत्र गायन्ति तत्र तिष्ठामि नारद। भगवान को पूछे तो नारद जी आप कह रहे थे, बोले मैं वैकुंठ में नहीं रहता हूँ, योगियों का हृदय में नहीं रहता हूँ, मैं तो केवल एक जगह पर रहता हूँ, मत भक्ता जत्र गायन्ति, जहाँ पर मेरे भक्त मेरे कीर्तन करते हैं, जहाँ कथा कर रहे हैं, मैं वहीं पर ही मैं मिलूंगा। इसलिए श्री दीनबंधु प्रभु राशेश्वरी दीदी के घर में आज भगवान की कथा हो रही ना, इसलिए समझो भगवान कहाँ पर है, कहाँ पर भगवान है? यहीं पर भगवान जी, यहीं पर ही भगवान है जहाँ पर उनकी कथा हो रही है। इसलिए बड़ी भाग्य से भगवत कथा बड़ी भाग्य से मिलता है। इसलिए श्री सुखदेव गोस्वामी कहते परिहित बल स्वर्गीय सती च कैलासी वैकुंठे नास्ते अमरस। सुखदेव गोस्वामी कहते परिहित स्वर्ग में देवता रूप में जन्म लेने पर भी वहां भी तुम्हारी कथा नहीं मिलते हैं, ब्रह्मलोक में ब्रह्मा रूप लेने पर भी वहां पर कथा नहीं मिलती है, शंकर जी लोक में कैलाश लोक में भी नहीं, यहाँ की बात छोड़ दो, कहते वैकुंठ नास्ते अमरस, कहते वैकुंठ में भी वो रस नहीं। इसलिए गोस्वामी जी कहते हैं भले गाया ओ गरुड़ जहाँ बस ए हो सोंडा, गाया ओ गरुड़ जहाँ बस ए हो सोंडा, राम चरण भकतिया खंडा, गायो गरुड़ जहाँ बस हे भो सोंडा। इसलिए गरुड़ जी वैकुंठ में रहते हैं, लेकिन जब गरुड़ की इच्छा होता है मैं भी थोड़ा कथा सुनू, थोड़ी भगवान की कथा मैं भी थोड़ा कथा सुनू, तो गरुड़ कहाँ छोड़ करके आते हैं? बोले वैकुंठ छोड़ करके इस मध्य जगत में आते हैं कथा सुनने के लिए। इसलिए देखो हम कितने सौभाग्यवान हैं, देवता को देव लोग छोड़ना पड़ा, ब्रह्मा जी को ब्रह्म लोग छोड़ना पड़ा, शंकर जी को कैलाश छोड़ना पड़ा, गुरु जी को वैकुंठ छोड़ना पड़ा, लेकिन हमारे हल्लांडवासी भक्त वृंद के भक्त वृंद को घर छोड़ना पड़े, किसको घर छोड़ना पड़ा है? कहीं कुछ भी नहीं छोड़ना पड़ा, कथा रूपी गंगा बहते बहते राशेश्वरी दीदी और दीनबंधु प्रभु घर में आ गया, और हम इनके घर में बैठ बैठ करके कथा रूपी गंगा में हम लोग ने यही स्नान कर लिया। इसलिए आज हमारे बहुत अच्छा दिन है, आज हमारे बहुत बढ़िया दिन, जो हम आज थोड़ी समय प्रभु की कथा प्रभु की चर्चा प्रभु की गुणगान सुनने को हमें मिल रहा है, ठीक है ना?
वह वृंदावन बिहारी लाल की पिताई गौर ब्रह्मानंद देव। आज हम लोग कथा सुनेंगे। मैं जब पिछली बार आया था मैंने कितना दिन था, 6-7 दिन, कितना दिन था केवल हरि नाम को ऊपर में हमने सुना था। हरि नाम क्या है, क्यों करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए, हाँ केवल हरि नाम को ऊपर हमने सुना था। इसलिए हम भी अभी भी मैं भी 6-7 दिन रहूँगा और 6-7 दिन रहूँगा, इसलिए हम केवल हरि नाम को ऊपर सुनेंगे। श्रील भक्ति विनोद ठाकुर ने एक ग्रंथ लिखा है जिसका नाम है हरि नाम चिंतामणि। ये अद्भुत ग्रंथ है। हाँ, इसलिए अभी प्रभु जी बता रहे थे ना वैष्णव संग और दुई कर वैष्णव सेवन नाम संकीर्तन दुई कर शिखर भावे श्री कृष्ण चरण। महाप्रभु कहते हैं केवल दो ही काम कर लो, ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं, दो काम से तुम्हें भगवत प्राप्ति हो जाएगा। बोलो दो काम क्या है? मतलब पहला नंबर तो वैष्णव का सेवा करो, वैष्णव सेवा करनी चाहिए, क्योंकि वैष्णव हृदय सदा गोविंद विश्राम। भगवान कहाँ रहते हैं? बोले वैष्णव का हृदय में, संतों के हृदय में रहता है। हम तो भगवान को खुश कर ही नहीं सकते, भगवान तो हमसे बहुत दूर है, लेकिन अगर भगवान की जो भक्त हैं, अगर भक्तों को अगर खुश कर दिया तो भगवान अपने आप खुश हो जाते हैं। ठाकुर जी अपने आप खुश हो जाते हैं, हैं? इसलिए नारद जी यही चीज दिखाए। नारद जी व्यास देव को यही शिक्षा दे रहे थे, देखो भक्त सेवा से जितने जल्दी भगवत प्राप्ति होने वाले और कोई उपाय नहीं, उतना जल्दी हम भगवान को खुश कर सकते हैं। इसलिए पहले वैष्णव खुश हो जाए, भगवान अपने आप प्रसन्न हो जाते। इसलिए वैष्णव से वन दूसरा काम क्या करो? नाम संकीर्तन, भगवान का नाम कीर्तन करो। यही अगर दो काम कर लिया ना, शीघ्र पावे श्री कृष्ण चरण, भगवान जल्दी से जल्दी भगवान मिल जाएंगे। अभी प्रश्न है फिर हरिनाम कैसे करनी चाहिए? हम भी सबके सब हरिनाम करते हैं, सबके सब हरिनाम तो करते हैं, लेकिन हमें तो भगवत प्राप्ति हो ही नहीं रही है। इसलिए श्रील भक्ति विनोद ठाकुर ने यह ग्रंथ का नाम लिखा हरिनाम चिंतामणि है। हरिनाम चिंतामणि कभी ग्रंथों को कौन किसको बोला था? कभी ग्रंथों को श्रीमान चैतन्य महाप्रभु जब श्री जगन्नाथपुरी में रहते थे, एक दिन समुद्र किनारा में महाप्रभु श्री हरिदास ठाकुर के पास में बैठे हुए थे। कभी हरिदास ठाकुर कौन है? बोलो हरिदास ठाकुर कौन है? इनका नाम दिया नामाचार्य श्री हरिदास ठाकुर। कभी ये नाम की आचार्य है, नाम की। महाप्रभु ने एक एक भक्तों के द्वारा उन्होंने एक एक अभिष्ट को उन्होंने पूर्ण किया है। कभी सनातन गोस्वामी को द्वारा उन्होंने क्या स्थापन किया? बोले संबंध किया। बोले रूप गोस्वामी को द्वारा उन्होंने रस की स्थापना की। रघुनाथ दास गोस्वामी द्वारा हमारा प्रयोजन को दिखाया। जीव गोस्वामी को द्वारा सिद्धांत को स्थापन किया। कभी श्री हरिदास ठाकुर को द्वारा उन्होंने क्या किया? उन्होंने हरिनाम कैसे करनी चाहिए है, इसलिए ये चीज उन्होंने हरिदास ठाकुर को द्वारा उन्होंने स्थापन किया। इसलिए इनका नाम क्या है? नाम आचार्य। तो नाम का ये आचार्य है। अगर नाम कैसे करनी चाहिए इनसे हमें सीखनी चाहिए। बोले दिन में कितना हरिनाम करते थे? कितना हरिनाम करते थे दिन में? बोलो कितना नाम हरिनाम करते थे? दिन में ये 3-3 लाख हरिनाम करते थे। कितना नाम करते थे? 3-3 लाख हरिनाम करते थे दिन में। हाँ, आप देखना अगर 16 माला करो ना, अगर हम 16 माला करते हैं दिन भर माला करते करते, शाम को देखते हैं 16 माला भी हमारा पूरी नहीं हुआ। शाम को देखते हैं हमारी 16 माला भी, सारा दिन करते करते 16 माला भी पूरी नहीं हुआ। लेकिन उन्होंने 4-16 माला करो तभी 1 लाख है। अगर ऐसे अगर 3 लाख हरिनाम, समझो कितना समय लगेगा है। अगर 1 लाख हरिनाम करना, दिन रात करते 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 सोने का पहले तक भी 1 लाख हरिनाम पूरी नहीं होता है। लेकिन हरिदास ठाकुर दिन में अगर हाथ उठा कर बोलो बोले हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे,
बार एक बार जोर कर दो, बोलो हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इसलिए उन्होंने तीन तीन लाख हरिनाम करते थे, तीन तीन लाख हरिनाम करते थे, इसलिए इन्होंने ये ग्रंथ का नाम रखा हरिनाम चिंतामणि। चिंतामणि का मतलब क्या है? बोले चिंतामणि मतलब होता है जो मांगो वही मिलेगा, जो मांगो वही मिलेगा। इसलिए पहले मैंने एक उदाहरण देकर समझाया था, जैसे आप रास्ता में चल रहे हो, चलते चलते आपके हाथ में एक थैली है, एक बैग थैली है, आप रास्ता में चल रहे हो, लेकिन आपको है आपको मिला 50-50 हीरो का गड्डी के गड्डी मिला, गड्डी के गड्डी समझते हो, बैंडल की बैंडल मिला, 50-50 हीरो की बैंडल की बैंडल मिला, तो रास्ता में बिखरा हुआ जिसका कोई मालिक नहीं, आपके हाथ में एक खाली थैली है, बताओ आप क्या करोगे? आप बोलो क्या करोगे, बोलो बोला आप क्या करोगे, क्या करोगे आप लोग बताओ, जिसका कोई मालिक नहीं, गड्डी की गड्डी भरा हुआ, तुम ट्रांसलेंस कर रहे हो, कर रहे हो, पूछो तुम क्या करोगे, बताओ क्या करोगे, वो थली में भरोगे ना, वो थली में भरोगे जिसका कोई मालिक नहीं, हम तो चोरी नहीं कर रहे, रास्ते में पड़ा हुआ हम जितना हो सके उसमें बैग में हम भरे, खूब जितना ले सकते हैं, लेकिन जब वहां से और थोड़ी दूर गए, देखो हरे कृष्ण, देखो ये कथा को द्वारा ये शिक्षा देते हैं, हम जो गुरुदेव हमें जो ये माला दिया है ना, हरे नाम की माला दिया, ये कोई साधारण वस्तु हमें नहीं दिया है, ये कथा को द्वारा ये समझा दी, कोई साधारण वस्तु हमें नहीं दिया, बड़ी कीमती वस्तु हमें दिया है गुरुदेव, ये कोई साधक वाले झोली नहीं पकड़वाया। इसलिए हमारे श्लोक भक्ति पे कथा नारायण गोस्वामी महाराज कहते थे, बोले गुरुदेव जब हमें ये माला दिया, हमने सोचा गुरुदेव क्या दिया, झोली की माला तो कुछ दिया नहीं, 100 रुपया की है, एक दो चार हीरो का, दो चार हीरो का माला पकड़वा दिया और एक हीरो का थाली पकड़वा दिया। गुरुदेव हमारे भक्ति नारायण गोस्वामी महाराज कहते थे गुरुदेव ने यही दिया और गुरुदेव हमें क्या दिया, कुछ दिया ही, लेकिन गुरुदेव बोलते थे जब मैं हरिनाम करते गया, हरिनाम करते गया, हरिनाम करते गया, जो अब देख गोवर्धन मंदिर देखे हो, हमारे गोवर्धन मठ देखे हो, नवद्वीप मठ देखे हो, वृंदावन मठ देखे हो, कितने अरब खरब रुपया की संपत्ति, हाँ अब देखे गोवर्धन कितने बड़े मठ है। गुरुदेव कहते मैं जब कभी कभी हरिनाम करता था, सोचता था इतना बड़ा मंदिर कैसे बनेगा, है और गुरुदेव बोलते मैं हरिनाम करता था, हरिनाम करता था कभी कभी सोचता था अरे इतने बड़े मंदिर कैसे बनाए, कैसे बनाए। गुरुदेव बोलते जब जब मैंने हरिनाम करते हुए करता था, पता नहीं कहाँ से इतने डॉलर, कितना हीरो, कितने पाउंड और कितने हैं, कितने रूबल, पता नहीं कहाँ से आया, अरब खरब संपत्ति आया है, अरब खरब संपत्ति आ गया और इतने अरब खरब रुपया देकर मंदिर बनाया। इसलिए जब सही सही हरिनाम करेंगे ना, जो कुछ हरिनाम से मांगोगे हरिनाम तुम्हें वही दे देगा, सब कुछ हरिनाम तुम्हारी इच्छा को सारे पूरी कर देगा हरिनाम है। लेकिन प्रश्न है फिर हम लोग हरिनाम करते कुछ हो ही नहीं रहा है हमारे, है हमारे ज्यादा हीरो आ ही नहीं रहा है, ज्यादा हीरो नहीं आ रहे हैं। इसलिए श्री भक्तिविनोद ठाकुर ने ये जो ग्रंथ में है ना, इन्होंने ये ग्रंथ में यही चीज लिखे है, हरिनाम करने पर भी हमें ये फल क्यों नहीं मिल रहा है, कारण क्या है? बोले जैसे करनी चाहिए हम वैसे हरिनाम नहीं कर रहे हैं, हरिनाम जैसे करनी चाहिए वैसे हरिनाम हम कर ही नहीं रहे, इसलिए फल नहीं मिल रहा है। इसलिए इसी हरिनाम ग्रंथ में शुद्ध हरिनाम किसको कहते हैं, नामाभास किसको कहते हैं, नाम अपराध किसको कहते हैं, प्रतिबिंब नामाभास किसको कहते हैं, वो छाया नामाभास किसको कहते हैं, ये ग्रंथ में बहुत अच्छे तरह से उन्होंने ये सारे चीज को उन्होंने इसी ग्रंथ में वर्णन किया है। और शुद्ध नाम कैसे करने चाहिए, कैसे हरिनाम करो, जो मांगोगे तुमको इच्छा करने का साथ साथ मिल जाएगा, इसलिए इसको चिंतामणि बताया। चिंतामणि मतलब जो मांगो वही मिलेगा,
इसलिए 5-5 गड्डी के गड्डी यूरो पड़ा हुआ क्या करो टसो भरो थैली में। लेकिन जब और थोड़ी दूर गए ना देखा 100 रुपया यूरो गड्डी के गड्डी पड़ा हुआ है बैंडल के बैंडल एकदम 100-100। फिर क्या करोगे मैं थली तो भर गया फिर क्या करोगे थोड़ी दूर जाओगे फिर उसको निकाल फेंकोगे। जब 100-100 रुपया मिल रहा है फिर उसको निकाल करके फिर भरोगे है। लेकिन जब और थोड़ी दूर गए ना फिर आपको 500-500 रुपया की हीरो गड्डी की गड्डी बैंडल की बैंडल मिला फिर क्या करोगे फिर गाड़ी मिला इतना सारा बड़ा हुआ है हैं। लेकिन फिर लेकिन उसको भी भरोगे दूसरे को फेंकोगे उसको भरोगे। लेकिन और थोड़ी दूर गए ना वहां पर हीरे जवाहरात गोल्डन हीरे जवाहरात पड़ा हुआ जिसका कोई मालिक नहीं फिर क्या करोगे फिर उसको निकाल कर इसको भरोगे। लेकिन और थोड़ी दूर गए ना बल उससे भी कीमती चीज मिला जिसका नाम कहते पारस पत्थर टच स्टोन है। टच स्टोन टच स्टोन मतलब क्या जो लोहे को भी सोना बना देती है लोहे को जो सोना अगर वो मिला क्या करोगे फिर सारे को फेंकोगे फिर टच स्टोन लेकर जाओगे क्यों लोहा लाओ टच कराओ सोना सोना बन जाएगा। लेकिन और थोड़ी दूर जो गए ना बोले उससे भी कीमती चीज मिला है बताओ उससे कीमती चीज क्या है। हाँ क्या बोलो उससे कहते उससे कीमती चीज उसको कहते हैं स्यमंत मणि भागवत में कथा आती है ये सूर्य देवता सत्यजीत को दिया था जिसकी बेटी सत्यभामा है उनके साथ में मित्रता थी इसलिए उनको उनको दिया था स्यमंत मणि। ये स्यमंत मणि की विशेषत्व है सोना ही सोना जिससे अपने आप निकल जाएगा अष्टभार सुवर्ण जिससे अपने आप सोना ही सोना निकलेगा है। फिर मिलेगा तो क्या करो टस्टन को फेंकोगे फिर है स्यमंत मणि। लेकिन और थोड़ी दूर गए तो उससे भी कीमती चीज है जिसका नाम कहते चिंता मणि। चिंता मणि मतलब है जो स्यमंत मणि है ना वो केवल सोना ही देगा। लेकिन अगर इच्छा हुआ तो पिज्जा पास्ता हाँ टॉफू और क्या है हमारे यहाँ पर बढ़िया बढ़िया खाना सबसे बढ़िया है जो खाना और बढ़िया बढ़िया कपड़ा बढ़िया बढ़िया घर चाहोगे ना वो नहीं दे सकता है वो स्यमंत मणि टच स्टोन वो नहीं देगा वो चीज नहीं देगा वो केवल देगा तुम्हें क्या देगा तुम्हें केवल तुम्हें सोना ही सोना ही देगा। लेकिन जो चिंता मणि है वो क्या देगा कहते जो कुछ मांगोगे जो चिंता करोगे खाना पीना रहना जो कुछ मांगोगे वो उसी समय में ही आपको सारी इच्छा पूरी कर देगी इसलिए उसका नाम कहते चिंता मणि। इसलिए भक्ति विनोद ठाकुर ने ये ग्रंथ का नाम रखा है वो चिंतामणि क्या है वो चिंतामणि क्या बोले हरि नाम कहते जो हरि का जो नाम है यही असली चिंतामणि भगवान का नाम है। इसलिए गुरुदेव हमें जो माला झोली दिया ना समझो सब कुछ गुरुदेव ने हमें दे दिया है सब कुछ गुरुदेव दे दिया है। इसलिए अभी हमें सही सही हरि नाम अभी हमें करनी चाहिए। लेकिन दुर्भाग्य का विषय है आप देखना दूसरे चीज में हम जितना मन लगा देते ना दूसरे चीज में संसार दुनियादारी में लेकिन इसको इसमें मन नहीं लगता। बोला हरे कृष्णा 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 हरे हरे राम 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 और जोर करके बोलो लाउड बोला हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। लेकिन दुर्भाग्य का विषय है आप देखना सारा दुनिया में तो मन लग जाएगा लेकिन इसको 5-10 मिनट लेकर बैठो ये कब खत्म होगा अभी तो खत्म नहीं हो रही सब ठंडा हो रहा है सब सब्जी ठंडा हो रहा है अभी तो ये माला खत्म नहीं आप देखना इसलिए मन में ना छटपटा लग जाती ये माला कब फेंकी ये सारा काम टीवी देखो 3-3 घंटा सीरियल बैठ बैठ करके 3-3 घंटा देख लोगे लेकिन बोलो थोड़ा हरिनाम करो देखना मन नहीं लगता है हरिनाम मन नहीं लगता है। इसलिए श्री भक्ति श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कहते हैं भक्ति करने के लिए तुम्हें 5 चीज की जरूरत है कितने चीज की 5 मतलब वो क्या है मतलब पहला नंबर है लय। लय मतलब होता है नींद आना देखना दूसरे कोई भूत का बात सुनो कोई सांप की बात सुनो बोले इतना बड़ा भूत हमने अरे इतना बड़ा भूत देखा था
किसकी चुगली की बात करो, निंदा चुगली कान खड़ा हो जाएगा। अगर वो कोड़े में कोई अगर बैठ कर किसका चुगली करता होगा ना, यहाँ से पता चलेगा भैया वहाँ कुछ हो रहा है, वहाँ कुछ हो रहे हैं। अब देखो ना, धीरे धीरे वहां पर जाओ कान के, हाँ हम भी जानते हैं, मैंने भी सुना बात है। लेकिन श्री, लेकिन आप हरिनाम लेकर बैठो, देखना दो दो थोड़ी समय में नींद अपनी आ जाएगी, बात सो जाती सो जाओगे। इसलिए श्री विश्वनाथ चक्र ठाकुर कहते हैं पांच चीज की जरूरत है। पहला लय, लय मतलब हरिनाम करते समय सोना नहीं, अच्छे तरह से बैठ कर हरिनाम करो। दूसरा जो चीज है विक्षेप, मतलब विक्षेप का मतलब क्या है, मतलब विक्षेप का मतलब होता है, पहले बताए ना, हरिनाम करते समय चित्त को स्थिर करके बैठो, हरिनाम करो। ऐसे मन को चंचलता नहीं, कब खत्म होगा, अभी खत्म नहीं हो रही, अभी हरिनाम करके हम फल क्यों नहीं मिल रहा है, कारण क्या है। अब देखना नौकरी में तो 8 घंटा बैठ जाएंगे, 10-10 घंटा बैठ जाएंगे, लेकिन उसको 5-10 मिनट भी अब मन नहीं लगता। विक्षेप का मतलब होता है मन का चंचलता, है ये कब खत्म होगा, ये खत्म होने को नहीं जा रही, अभी तो भी मालूम नहीं। जब हरिनाम करो ना, श्री भक्तिमन ठाकुर कहते हैं ये हरिनाम करने के लिए वो कहते हैं कम से कम थोड़ा समय निकालो, जो कि मन लगा करके हृदय से फुकार फुकार करके हरे कृष्ण हरिनाम कैसे करने चाहिए। मैंने देखा है गुरु जी को कैसे हरिनाम करते हुए, हम गुरु जी की सेवा करते थे, गुरु जी हरे हरे कृष्ण मतलब क्या, हरे कृष्ण मतलब ये संबोधन है, हरे मतलब संबोधन पद, कृष्ण मतलब संबोधन, ये सब संबोधन पद है, मतलब हे राधे हे कृष्ण हम आपका ही संतान है। लेकिन आपका भूलने का नाते ये संसार में आकर के हम ये जन्म मृत्यु दुख कष्ट भोग कर रहे, हे ठाकुर जी पुनः अपना चरण की सेवा में, ठाकुर की चरण में हरिनाम चले, हरे कृष्ण ये संबोधन है, जैसे किसी बड़े व्यक्ति को बुलाते हो ये संबोधन है, इसलिए हरे कृष्ण हमने देखा गुरुदेव एकदम 2:30 बजे 3 बजे उठ जाते थे, हाँ गुरुदेव, और देखा 8-9 बजे के अंतर में गुरुदेव 1,00,000 हरिनाम पूरी करते थे, गुरुदेव हैं 1,00,000 हरिनाम पूरी करके तभी गुरुदेव नाश्ता करते थे, 1,00,000 हरिनाम पूरी किए बगैर गुरुदेव भोजन नहीं करते थे, तभी तो सारा दुनिया में उनकी पूजा जय जयकार हो रही, तभी तो पूजा हो रही। इसलिए क्या करनी चाहिए, विक्षेप, विक्षेप मतलब होता है कल से सब काम करना, ठीक है ना, कल से सब काम करना, कुछ समय निकालो, थोड़ी समय निकालो, जो कि तुम अच्छे तरह से बैठ करके मन से सारी चीज को निकाल करके बैठ करके हृदय से पुकार पुकार करके रो रो करके आप थोड़ी हरिनाम करो। इसलिए देखना कुछ दिन हरिनाम करके हम माला क्यों छोड़ देते हैं, अब देखना खाना नहीं छोड़ते हैं, सोना नहीं छोड़ेंगे, घूमना नहीं छोड़ेंगे, लेकिन ये माला ही छूट जाती है। बोले क्यों, ये माला ही क्यों छूट जाती है, कारण है जैसे हरिनाम करनी चाहिए हम हरिनाम वैसे नहीं कर रहे। इसलिए मीरा कहती है ना, दिन दिन बढ़त सब आयो पायो जी मैंने राम रतन धन। मीरा कहती है हर बिजनेस कोई फेल हो सकता है, लेकिन ये बिजनेस में अभी तो कोई फेल हुए ही नहीं, बताओ मीरा ने फेल हुई, तुलसीदास ने फेल हुए, हनुमान जी फेल हुए, शंकर जी फेल हुए, दुर्गा देवी फेल हुए, ध्रुव प्रहलाद कोई फेल हुए है अभी तक। अब दूसरे बिजनेस में भले तो फेल हो सकता हो, लेकिन ये बिजनेस में अभी तो कोई फेल हुए ही नहीं, सबके सब सक्सेसफुल हुए, सबके सब ये हरिनाम में सबके सब सक्सेसफुल, इसमें कोई भी फेल अभी तक हुए नहीं, कभी फेल होगा भी नहीं, कभी फेल होगा कि नहीं, ठीक है ना। इसलिए कहते लय और विक्षेप, विक्षेप मतलब होता है मन की चंचलता है, मतलब इसलिए भक्तिमन ठाकुर कहते हैं हरिनाम तब भी ये फल देगा, बढ़िया फल देगा, कुछ समय वो तो कहते 2-3 घंटा 4 घंटा कोशिश करो बैठ करके एक जगह पर हरिनाम करने की, एक जगह पर इधर उधर घूम करके नहीं, आंख बंद करके हृदय से पुकार करके हरिनाम करो, हैं तब तक फल मिलेगा ना, फल तो फिर कैसे मिलेगा, फल तो मिलेगी नहीं, हैं इसलिए क्या करो समय कुछ निकाले से विक्षेप, कहते रसास्वाद, कहते रसास्वाद, बोले रसास्वाद का मतलब होता है जैसे माला कर रहे हरे कृष्ण, हाथ भी चल रहा है मुंह भी चल रहा है, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, बोलो हरे राम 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 हरे हरे, बोलो हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण
loudly. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. इसलिए रसास्वाद मतलब है, हाथ भी चल रहा है और मुंह भी चल रहा है. अरे वहाँ पर दोस्त के साथ में मिला था, थोड़ा घूमने जाता था अच्छा रहता, नहीं तो किसी प्यार का देखने का किसी होटल में, नहीं तो किसी टीवी में जो देखा है. लेकिन यहाँ पर हरे कृष्ण सब चल रहा है, लेकिन जो मन है ना, मन वहाँ नहीं, मन तो अपना काम कर रहा है. लेकिन इधर हाथ चल रहा है, मुँह चल रहा है, लेकिन मन और किसी चीज में, मन वो चीज का रस तो आस्वादन कर रहा है, लेकिन इधर हाथ पीछे ये माला फल नहीं देगी. इसलिए हरिनाम करते समय केवल हरिनाम चिंतन करो. अगर ज्यादा मन चंचल हो रहा है तुम्हारे, हरिनाम में मन नहीं लगता है, फिर क्या करो, जो तुलसी वृक्ष है ना, ये तुलसी वृक्ष सामने रखो. तुलसी वृक्ष को महाप्रभु जब हरिनाम करते थे, तुलसी वृक्ष हमने देखा गुरुदेव जब हरिनाम करते थे ना, जब आदि करते थे हरिनाम करते थे, ये तुलसी वृक्ष को सामने रख लेते थे. बोले क्यों, बोले तुलसी कौन है, कितना वृंदा आई तुलसी देव भाई प्रिया आई केशव सच कृष्ण भक्ति प्रज देवी सत्यवती कृष्ण भक्ति को देने वाले, और उसमें लक्ष्मी के निवास. और कृष्ण जब दुनिया छोड़ कर गए, अपने अवतार रख कर गए, तुलसी में रख कर गए, तुलसी में रख कर गए. इसलिए आप देखना, अगर सामने तुलसी रख कर हरिनाम करोगे ना, मन भटकेगा नहीं, मन इधर उधर नहीं जाएगा. क्यों, तुलसी को तुलसी में तो स्वयं कृष्ण स्वयं उसमें वृंदा देवी है, हैं, इसको दर्शन करते हुए करोगे तो मन हरिनाम में अपने आप लग जाएगा. ये सबसे बढ़िया उपाय, सबसे बढ़िया उपाय, ठीक है ना. इसलिए रसास्वाद. और जो चौथा है बोले अभिनिवेश. अभिनिवेश का मतलब अभी सुना रहता ना, हमारे विजय प्रभु सुना रहे थे, भरत महाराज ने भजन के लिए आए, सारे संसार को छोड़ कर के भजन तो कर रहे थे, लेकिन उनका मन का अभिनिवेश कहाँ हो गया, कहाँ हो गया, कहते हो गया हिरण में. ये हिरण में हो गया तो दूसरे जीवन में फिर वो हिरण बन कर गया है. इतने बड़े राजा सब कुछ छोड़ करके भजन के लिए आए, दूसरे जीवन में फिर हिरण बन करके जन्म लेना हो रहा. मतलब ये जो अभिनिवेश है वो इतना जोर जबरदस्ती अभिनिवेश होता है. कहते अगर ये सब चीज को छोड़ करके अगर हरिनाम करोगे ना, अब देखना हरिनाम तुम्हें सब कुछ फल देने वाले. इसलिए ये श्रीमन महाप्रभु जब श्री जगन्नाथपुरी में रहते थे, जगन्नाथपुरी में रहते थे, तब महाप्रभु श्री हरिदास ठाकुर को प्रश्न कर रहे हैं. बोले हरिदास, कहते हरिदास तुम बताओ कलियुग में जीव का कल्याण कैसे हो, कलयुग में जीव का कल्याण कैसे हो. जब उन्होंने महाप्रभु ने पूछा तो उन्होंने महाप्रभु का चरण में हरिदास ठाकुर गिर गए. बोले प्रभु आप तो दुनिया का मालिक, दुनिया का प्रभु, मेरे जैसे पतित अधम को आप प्रश्न कर रहे हो ये जीव का कल्याण कैसे हो, मेरे को प्रश्न कर रहे हो प्रभु, आप तो दुनिया का मालिक हो, हैं. लेकिन हरिदास ठाकुर ने कहा प्रभु जब मेरे को आप पूछ रहे हो, हाँ आपका मैं आदेश को मैं पालन कर सकता हूँ. तो उन्होंने जो कुछ महाप्रभु साथ में उनका डिस्कशन हुआ, महाप्रभु ने जो प्रश्न की, उन्होंने जो उत्तर जो दिया है ना, कभी ये हरिनाम चिंतामणि ग्रंथ में श्री भक्ति विनोद ठाकुर ने उस सब चीज को उन्होंने उसी ग्रंथ में प्रदान किया है. अब ये प्रश्न है फिर जीव संसार में आया क्यों, कर जीव संसार में आया क्यों. आप लोग मथुरा गए हो, कौन कौन मथुरा मठ में गए हो, हाथ उठा, कौन कौन मथुरा मठ में गए हो, आ गए और तुम गए जो प्रणाम, मथुरा मठ में गए, मथुरा मठ में गए हो, केशव जी गौड़िया मठ गए ना, वहां पर गुरुदेव ना बड़े सुंदर एक फोटो बनाया, बहुत बढ़िया फोटो बनाया, उन्होंने दिखाया एक तरफ में भगवान का जगत है और एक तरफ में माया की जगत, उसमें बड़े सुंदर फोटो दिया गुरुदेव, माया की जगत भगवान की जगत, एक जीव बीच में खड़ा हुआ है, जिधर माया की जगत है दिखाया अंधकार अंधकार, भूत पिशाच, हाँ शेर चित्ते बड़े भयानक जानवर, कोई शराब पी रहा है, कोई पड़ा हुआ है, माया की जगत है. और दूसरे तरफ में दिखाया भगवान की जगत है, हाँ भगवान की, वो एकदम प्रकाश प्रकाश लाइट लाइट, और एक लाइन सीधा गया भगवान गोलोक वृंदावन में, सीधा रोड गया गोलोक वृंदावन में. और इधर का जो इधर है बीच में एक व्यक्ति खड़ा हुआ, जिधर माया की जगत उधर के माया खड़ी हुई, वो माया बिल्कुल इधर आ गया,
देखो कितने में बढ़िया प्यारी तुम इधर आ जा। और जिधर प्रकाश प्रकाश है ना, उधर एक साधु खड़ा हुआ है, वो साधु कहते तू इधर चले आ। देख रहे हो सीधा रोड कहाँ गया, सीधा भगवान के पास में गया। वो जो बीच में खड़ा हुआ व्यक्ति कभी इधर देखता है, देखते माया बुलाती, कभी इधर देखता है। अभी दोनों तरफ पे देख, इधर जाओ ना इधर जाओ, वो बीच में खड़े होकर दोनों दिख रहा है, इधर प्रकाश प्रकाश और इधर अंधकार अंधकार। लेकिन प्राय करके जीव है ना, वो माया में छलांग लगा, वो देखता है। बड़ा बड़ा दुखदायी है, हिंस जंतु जानवर अंधकार है, लेकिन जो छलांग जो लगाते है ना, वो माया में ही छलांग लगाते है, वो भगवान का तरह अपने जीव नहीं चाहते। बोले क्यों, क्यों जो जीव है ये माया कैसे को दबच लेती, जो माया शक्ति ये जीव शक्ति से ज्यादा ताकत ये माया शक्ति की। इसलिए हम सबके सब जानते संसार बड़े दुखमय है, लेकिन फिर संसार में क्यों फिर छलांग लगाते हैं। फिर उस संसार में कारण है जो माया, वो जीव से ज्यादा ताकत ये माया, इसलिए वो आसानी से जीव को ये दबच लेता है, पकड़ लेती है माया उसको है, वो उधर ही छलांग लगाया। और जैसे हम लोग सब, हम सब दुर्भाग्य जी, हम लोग जैसे सब माया में हम छलांग लगाए। अभी माया में छलांग जब लगाए, जब जीव भगवान की सेवा छोड़ दिए, भगवान ने बोले मेरे सेवा तुमने छोड़ दिया, मेरे सेवा तुम्हें नहीं चाहिए, माया जाओगे जाओ देख लो संसार में क्या है। तो माया ने क्या किया, उसके ऊपर में दो कवर दे दिया। उसको ऊपर में पहले तो सूक्ष्म मन बुद्धि अहंकार चित्त एक ढकन दे दिया, ढक दिया। और दूसरे में है फिति अब तेज मर्दम, ये जो शरीर देख रहे हो ये दो ना उसका ढक दिया दो थे। और उसको भगवान से जोर से फेंका फेंका, तो इसे संसार में आ गए आकर के। फिर ये 84 लाख जीवन में 84 लाख जीवन में हम भटक रहे, कभी दुखी कभी सुखी, कभी स्वर्ग कभी नरक, कभी मर्द कभी पेड़ कभी पौधा कभी जानवर कभी कुत्ते कभी गधे, ऐसे होकर के ये 84 लाख जीवन में हम संसार में भटक रहे हैं, हम जीव संसार में भटक रहे। लेकिन ऐसे भटकते भटकते, लेकिन जो सौभाग्यवान जीव है, हैं कहते जिनको भक्ति उन्मुखी सुकृति है, जिनको भक्ति उन्मुखी सुकृति है, भक्ति उन्मुखी सुकृति मतलब होता है जान और अनजान में अगर हमने कोई साधु संग कर दिया, भगवान का प्रसाद पाए, भगवान की कथा सुने, तुलसी में कभी पानी दिया, कभी भगवान के धाम गए परिक्रमा किया, ये भक्ति उन्मुख सुकृति है। जब ये भक्ति उन्मुख सुकृति इकट्ठा हो जाता है, बहुत ज्यादा हो जाता है, तब भगवत इच्छा से कहते ब्रह्मांड भ्रमिते कौन भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसाद पाए। हम ऐसे ब्रह्मांड भ्रमण करते करते कोई जो सौभाग्यवान व्यक्ति, भाई प्रभु बता रहे थे ना जब साधु संग मिले क्या समझो, संसार का सब दुख तुम्हारी खत्म हो गया, तुमको ये संसार में और दुख कष्ट भोगना नहीं, भगवान अपना चरण बुला रहे, संसार का सारे दुख तुम्हारे खत्म हो गया है, और तुमको संसार में आना नहीं, भगवान तुम्हारे चरण में स्थान देने वाले। तब भी जीवन में ये साधु संग होता है, तभी जीवन में साधु संग। इसलिए आप जितने यहाँ जीव व्यक्ति आए ना, जितने जुड़े हैं, हाँ विजय प्रभु ने आपको यहाँ पर कितने सेमिनार दिया है विजय प्रभु ने, इसलिए देखो यहाँ पर कितने लोग आएंगे, देखो उनने इंटरनेट में भेजा सबके पास में, सबके सब आओ सबके सब आओ सेमिनार देंगे। लेकिन वहाँ पर मैंने देखा बहुत लोग आए भी है, बहुत लोग आए भी है, लेकिन फिर चले गए। लेकिन कुछ लोग क्या हुआ भक्ति में, कुछ लोग जुड़ करके गले में कंठी तिलक माला लगा करके, कुछ व्यक्ति कहते ये कौन है, प्रभुपाद कहते हैं जिनको करोड़ों करोड़ों जन्म का भक्ति उन्मुख स्कृति है, बहुनाम जन्म नामांते ज्ञान भानम प्रपद्यते, कृष्ण जो गीता में कहते हैं। इसलिए कोई विरल सुदुर्लभ प्रसन्न आत्मा कोटि स्वपि महामने करोड़ों करोड़ में कोई सौभाग्यवान व्यक्ति, कृष्ण कहते हैं मेरे तरत में आते हैं, मेरी भक्ति करते हैं, मेरे भजन करते हैं, कृष्ण कहते हैं हे अर्जुन वो बड़े सौभाग्यवान व्यक्ति है। इसलिए आप लोग जैसे बड़े सौभाग्यवान व्यक्ति जो कि भक्ति में आए और जुड़े साधु संग कर रहे हैं, कथा सुन रहे हैं, बड़े सौभाग्यवान। इसलिए भक्ति हमें नहीं छोड़नी चाहिए, भक्ति हमें दुनिया छूट जाए, एक दिन दुनिया छूटेगा ही, ये दुनिया तुम्हें से छूटेगा ही ये दुनिया, लेकिन सारा दुनिया छूट जाए, लेकिन प्रभु का भक्ति हमें नहीं छोड़नी
चाहिए, जितने बाधा जितने विपत्ति जितने समस्या आए सब आएगा। इसलिए प्रभुपाद अंतिम समय में प्रभुपाद बोल कर गए हैं, सत्य लाजना सत्य गंजना सत्य अपमान सुन करके हरि भजन नहीं छोड़ना है। प्रभुपाद कहते हैं सत्य लाजना गंजना अपमान आएगा। कोई व्यक्ति दारू पी रहा है सिगरेट फूंक रहा है लेकिन कोई कुछ नहीं बोलेगा है, उल्टा पुल्टा का कोई कुछ नहीं बोलेगा, लेकिन साथ तिलक गला में कट्ठी लगा तो बोले इसको क्या कर रहे हो हाँ, इसको गला में कट्ठी इसको माला तिलक इसको क्या लगा रहे हो हाँ, साधु लोगों ने तुम्हारी बुद्धि को खराब कर दिया साधु लोगों ने तुम्हारी बुद्धि को भ्रमित कर दिया। लेकिन जो सिगरेट फूंकते शराब पीते हैं और गंदे गंदे चूहा खेलते हैं हाँ, रास्ता में पड़े हुए उनको वेरी गुड, ये बड़े एडवांस हो गए, ये बड़ा जो माया है ना बड़ा विचित्र है। अगर साधु संघ में थोड़ी मांस छोड़ दिया थोड़ी सी सिगरेट छोड़ दिया शराब छोड़ दिया बोले ये कौन सा धर्म है, बुद्धि को तुम्हारी खराब कर दिया है, तुम्हारी ब्रेन साफ कर दिया। भागवत में सारी बात आती है, ये भागवत में ना श्री सुत गोस्वामी सारी बात कहते हैं, कहते प्राण अल्पायुष सभ्य कला बस्मिन जुगे जना मंदा सुमंद मते वो मंद भाग्य जुपद्रुता। ये सुत गोस्वामी कहते हैं सौनकादि ऋषियों को, ये कली युग में भक्ति रास्ता में आओगे तो जैसे मीरा ने जब भजन करने के लिए आए, मीरा भी गद्दा काम थोड़ी कर रही थी, सत्संग में बैठती थी हरि प्रभु का भजन, कोई गद्दा काम थोड़ी कर रही थी। उसका पति पीछे पड़ गया, उसका जेठ पीछे पड़ गया, उसका ननद पीछे पड़ गई, उसका सास पीछे पड़ गई, दुनिया एक कुत्ता भी पीछा नहीं छोड़ा, उसका एक कुत्ता भी पीछा नहीं छोड़ा। इसलिए ये भागवत ने पहले ही बता दिया, कहते हैं भगवान के भजन में कभी ब्रेड वास कर दिया तुम्हारी है ब्रेड। इसलिए कहते कभी कली युग में नहीं सत्य युग में देखो, प्रहलाद ने जब भजन करने के लिए गया, प्रहलाद ने उसको पिता ही मारने के लिए कोशिश किया, उसको पिता ही जान से मारने के लिए, भजन भगवान की भक्ति भक्ति क्या, मैं ही भगवान और भगवान कहां से आए। इसलिए अपना बच्चों को मारने के लिए कोशिश किया है, बच्चों को मारने के लिए कोशिश करी कलयुग हो गई। इसलिए क्या करनी चाहिए, दुनिया छूट जाए, एक दिन छूटेगा ही दुनिया, तुम नहीं चाहने पर भी दुनिया तेरे को छोड़ देगा, लेकिन भगवान की भक्ति कभी नहीं छूटनी चाहिए। अंत वाले और कोई चीज दुनिया में हमारे काम में आने वाले नहीं, सारे परिवार कोई दरवाजे तक जाएगा, कोई क्रेमेटेरियन कोई शमशान तक जाएगा, सबके सब वहीं से वापस आएंगे, आगे केवल प्रभु का भजन। इसलिए पायो जी मैंने, इसलिए मीरा कहती है पायो जी मैंने राम रतन धन पायो वस्तु अमोलक दी मेरे सदा गुरु कृपा करे अपनायो पायो जी मैंने राम रतन धन पायो जी मैंने राम रतन धन पायो चोर नहीं लेवे लूट नहीं जावे दिन दिन बढ़त सवाय पायो जी मैंने राम और सारे धन यहीं पर खत्म हो जाएगा। इसलिए श्री भक्ति विनोद ठाकुर ये महाप्रभु जो प्रश्न किया हरिदास ठाकुर ने उसका उत्तर दिया, बोले प्रभु अभी जीव तो माया में पड़ गया, अभी माया से कैसे निकलेगा। बोले भगवान कलयुग में सबसे सरल उपाय था, सत्य युग में था भगवत प्राप्ति का ध्यान, लेकिन कलयुग में मन बड़ा चंचल है और ध्यान नहीं कर सकता है। त्रेता युग में था यज्ञ, यज्ञ के लिए बहुत पैसा रुपया की बहुत जरूरत है, लेकिन देखा कल युग में वो भी नहीं कर सकता। द्वापर युग में था अर्चन, उसके लिए हाँ पंचामृत लाओ, दूध दही कर्पूर अगुर चंदन फूल फल इतने लाओ कहाँ से लाएगा जीव, उन्होंने देखा ये भी असंभव। इसलिए कल युग में सबसे सरल साधन रख दिया
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 जोर करके बोलो बोले हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। इसलिए बोले तुम्हें कर्म योग ज्ञान इस तरफ में नहीं जानी चाहिए। इसलिए सबसे सरल उपाय कलयुग में भक्ति योग है, भक्ति योग है। कर्म कांड में जाओगे तो ऐसे फंसोगे जन्म जन्मांतर तक भटकते रहोगे कर्म कांड में। इसी जीवन का कर्म करके दूसरे में, दूसरे करके तीसरे, कर चौथे इस कर्म चक्र में भटकते रहो। इसलिए कर्म कांड में नहीं जानी चाहिए। बोले ज्ञान कांड में भी नहीं जानी चाहिए। ज्ञान कांड कैसे है, जो जीव ही ब्रह्म है, एक दिन वो ब्रह्म ज्योति में जाकर लीन हो जाए, कबरदा वो सुइसाइड जैसे आत्मा की सर्वनाश हो जाता है। आत्मा की सर्वनाश, जो भगवान रस स्वरूप, आनंद स्वरूप, प्रेम स्वरूप, एक दिन वो प्रेम रस को हम प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए खबरदार ज्ञान मार्ग में मत जाओ, योग मार्ग में भी मत जाया करो, वो भी एक तरह का सुइसाइड है। जाओ तो कौन सा मार्ग में, भक्ति मार्ग में जाओ, प्रभु के प्रेम का मार्ग में, सरल मार्ग है, हैं। इसलिए कहते ना भक्ति का मार्ग इतने सरल है, हम कहते ना पार्टी में जाए, पार्टी बोले पार्टी में क्या चीज होता है, पार्टी में तीन चीज, आज सब पार्टी बनाते होंगे ना, सारा दुनिया में देना पार्टी, आज सब लोग घर से बाहर निकल के जाते हैं पार्टी बना के। पार्टी में क्या होता है, तीन चीजें, डांसिंग, ईटिंग और सिंगिंग, डांसिंग, ईटिंग और सिंगिंग। बोले एक एक दिन क्यों करेंगे, रोज करो ना, गाओ तो खूब और प्रभु का कीर्तन खूब गाओ, आनंद में नाचना है ना, गंदी डिस्को डांस में क्यों नाचोगे, भगवान का कीर्तन में नाचो, खाओगे ना। आज राशेश्वरी दी बढ़िया बढ़िया प्रसाद बनाए होंगे इसलिए खाओगे ना, बढ़िया बढ़िया खाना बनाओ, ठाकुर को भोग लगाओ, बढ़िया बढ़िया खाना खाओ, हाँ। इसलिए एक एक दिन नहीं, रोज रोज पार्टी देखना, यहाँ पर हमारे रोज रोज पार्टी होता है, जब जब वैष्णव लोग आते हैं कीर्तन नाच गान कीर्तन। कल हमारे श्री राशेप्रिया दीदी घर में पार्टी, बढ़िया पार्टी होगी, और तीन दिन से बाजार कर रहे हैं, तीन दिन से पहले से मार्केटिंग कर रहे हैं, क्या क्या बनाएंगे क्या क्या हम खाना बनाएंगे। इसलिए कल इनके घर में पार्टी होगी, संडे को हम पार्टी करेंगे। और कल श्री ललिता सखी का जन्मतिथि है, राधा रानी जन्म होने से पहले श्री ललिता सखी राधा जी से ये बड़ी है, 27 दिन बड़ी है। इसलिए कल उनका जन्मतिथि के घर में कल उनकी कथा सुनेंगे, क्योंकि ललिता की कृपा के बगैर ना कृष्ण सेवा को कोई प्राप्त नहीं कर सकते। इसलिए कहते ना ललिता विशाखा आदि जतो सखी वृंद आज्ञा करे वो सेवा चरणारविंद। इसलिए इनकी कृपा से ही जुगल सरकार की सेवा प्राप्त होगा, नहीं तो जीव को प्राप्त नहीं हो सकती है। इसलिए कहते पार्टी बनाओ तो रोज रोज प्रभु का, हम हमारा मंदिर में कहीं जाओ रोज पार्टी है, रोज कीर्तन प्रभु का, रोज कथा प्रभु की, रोज भजन। लेकिन ये जगत में हर पार्टी में देखना जैसे डिस्को विद्या में उल्टा पुल्टा, उसमें आनंद नहीं है, केवल ऊपर ऊपर से नाच कूद कर जाते, वो अंदर का आनंद नहीं हो रहा। जो भक्ति का आनंद है ना, और दुनिया का जो आनंद है शरीर को लेकर, वो आनंद धीरे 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 आनंद घटती है। इसलिए कहते ना यहाँ का जो प्रेम का आई लव यू पहले यहाँ शुरू होता है, कुछ दिन बाद में आई लीव यू, फिर कुछ दिन बाद में आई किल यू, यहाँ कहते हर चीज को देखना, यहाँ जो प्रेम ना यही से आई लव यू, हाँ बोले तुमको छोड़े हम कुछ नहीं जानते, तुम हमारा सब कुछ किया। इसलिए पहले चंद्रमुखी, हाँ एक चंद्र आकाश में और एक चंद्र मेरे पास में, कुछ दिन बाद में फिर सूर्यमुखी, फिर तो ज्वालामुखी, फिर तो लड़ाई झगड़ा, फिर तो कोर्ट कचहरी मामला। ये जगत में हर आनंद है ना वो घटती है, या हर चीज को देखना हर चीज घटती, कोई चीज जगत में बढ़ती नहीं। जगत में कोई हर चीज को देख लो, सब चीज जगत में प्रेम धीरे धीरे संसार में घटती, लेकिन भक्ति जगत में कोई चीज घटती नहीं है, हाँ। इस जगत में कोई बढ़िया से बढ़िया कोई आइसक्रीम नहीं तो कोई रसगुल्ला, बल्कि ऐसे बहुत बढ़िया है, दो बार हाँ अच्छा है, तीसरा बार खाओ और बल्कि ऐसे बोले ठीक ठाक है, बोले चौथा बोले और नहीं, अगर चौथा जोर जबर से खा लिया ना पंचमा बोले उल्टी हो जाएगी, वोमिटिंग हो जाएगी फिर, हैं।
अब देखना हर चीज दुनिया में धीरे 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 प्रेम घटती है, लेकिन भक्ति में कोई चीज नहीं घटती है। प्रतिपदम पूर्णामृत आस्वादनम, प्रतिपद पद में कि नई आनंद आनंद, इसलिए रस समुद्र है। इसलिए प्रतिपदम पूर्णामृत आस्वादनम सर्वात्म स्मरणम, एक दिन प्रभु का भक्ति रस में डूब जाती है, हैं? क्योंकि भगवान की जो प्रेम रस, इसका कोई लिमिटेड नहीं, जैसे आकाश है, जैसे कि चिड़िया उसकी पंख में जितने ताकत है उतना उड़ो आकाश में, फिर उसी तरह भक्ति एक अथाह समुद्र है, जितने ताकत डूब जाओ उसमें, उसमें डूब जाओ उसमें, हैं? इसलिए श्री हरिदास ठाकुर कहते हैं, हैं? हरिदास ठाकुर कहते हैं भगवान ने देखा कलयुग का जीव इतना कठोर कोई साधन नहीं कर सकता है, इसलिए भगवान उनको सबसे सरल साधन बता दिया, बोले ज्यादा कोई परिश्रम करने का कोई जरूरत नहीं, ज्यादा परिश्रम करने का जरूरत नहीं, केवल भगवान की नाम जप करो। लेकिन श्री पुराण में एक श्लोक बताया, ध्यान देकर सुनो, ये बड़े महत्वपूर्ण श्लोक है, कहते जिह्वा सो बसवर्तिनी, वो कहते हैं हमारा जो जिह्वा है हमारी अधीन है, मतलब जिह्वा को तुम जैसे लगा सकते हो, दुनिया की चुगली में लगा सकते हो, दुनिया की गंदी चीज में लगा सकते हो, और ये जिह्वा को प्रभु का नाम लगा सकते हो। कहते जिह्वा सो बसवर्तिनी, जिह्वा तुम्हारी बस में है, लेकिन दुर्भाग्य का वस्तु तभी भी कलयुग में जीव नरक जा रहे, और कहते तब भी जीव नरक जा रहे, क्योंकि ये जिह्वा के जब दुनिया के काम हाँ लगा दो उल्टा पुल्टा काम सीधा नरक जाओगे, जैसे भरत महाराज आसक्ति हो गया हरिण में, हरिणी जन्म लिया, लेकिन अगर जिह्वा को अगर प्रभु का नाम में लगा दिया तो, प्रभु का कीर्तन में लगा दिया तो फिर क्या होगा, बस मुक्त बंध पर ब्रजत, फिर तो प्रभु का प्राप्त। इसलिए क्या करो ये जिह्वा को, इसलिए भगवान राम अयोध्या वासियों को समझाते हैं, क्या कहते हैं, बोले साधन धा मो मोक्ष कर द्वारा पाई न जेई परलोक सवारा। भगवान अयोध्या वासियों को दे, अयोध्या वासियों ये मानव शरीर नहीं मुक्ति का धाम, ये मानव शरीर नहीं, कहते साधन धाम मोक्ष कर द्वारा, ये भगवान मानव शरीर नहीं, कोहिनूर हीरे तुम्हें दिया है, कोहिनूर हीरे तुम्हें भगवान प्रदान किया है, केवल 84 लाख योनि में एक ही जीवा मिला जिसमें तुम कृष्ण कृष्ण राम राम बोल सकते हो, और किसी जीवा में तुम प्रभु का नाम नहीं ले सकते हो। लेकिन क्या करो, बोले पाए न जही परलोक सवारा, लेकिन ये जीवा पाकर के जो फिर प्रभु का नाम जप नहीं किया, कहते फिर सर पिटते रह जाओगे, फिर भगवान ये मानव शरीर तुम्हें दोबारा नहीं देंगे, मानव शरीर नहीं मिलेगा, इसलिए क्या करो जीवन पा करके हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। ठीक है, टाइम हो गया ना, ठीक है, हरे कृष्ण। कल राष्ट्रप्रिया घर में निमंत्रण दे रहे सबको, सबको निमंत्रण दो मेरे घर में, कल आना, बोलो सबको, फिर ज्यादा प्रसाद बनाना पड़ेगा, इसलिए बोल दो हमारे घर में सब, ठीक है, हरे कृष्णा। ठाकुर जी आरती करेंगे ना, जी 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 आरती कर सब कीर्तन करेंगे, ठीक है, हम सब खड़े हो।